الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا وبعد قال النبي صلى الله عليه وسلم قد أفلح من أسلم وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد تمام قسم کی تعریف اللہ رب العزت کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے اور درود و سلام ہو ہمارے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. انشاءاللہ تعالی آج ہم جو ہے سورہ الانسان یعنی جس کو سورہ انسان بھی کہتے ہیں یہ قرآن مجید کا 76 نمبر کا سورہ ہے اور اس میں 31 آیات اس میں جو ہے آئی ہیں. ہم جو ہے 29واں پارہ یعنی 29th پارٹ جو ہے قرآن کا اس کا لاسٹ سورہ پریویس لیکچر میں ہم دیکھ چکے ہیں. اس لیکچر میں ہم سورہ الانسان جو کہ 76 نمبر کا سورہ ہے انشاءاللہ تعالی آج اس کی ہم مختصر سی تفسیر آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے اور ہم اس میں جانیں گے اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا پیغام کیا میسج ہمارے لیے اس میں رکھا ہے. چلیے شروعات کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. کیا انسان پر زمانے میں ایسا کوئی وقت گزرا ہے کہ وہ کوئی ایسی چیز نہیں تھا کہ جس کا ذکر کوئی ڈسکشن کیا جائے. یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی نے آیت نمبر 1 میں فرمایا کہ انسان کے اوپر ایک ایسا ٹائم گزرا ہے پریویس یعنی پاسٹ میں کہ وہ کوئی قابل ذکر یعنی کوئی ایسا ڈسکشن کا موضوع یا ٹاپک نہیں تھا یا کوئی اس کی ویلیو نہ تھی. مطلب یہاں پر سوالیہ انداز میں کوشچن مارک یہاں پر جو ہے ایک لگایا گیا ہے. دراصل قرآن مجید میں جب اس طرح سے الفاظ آتے ہیں حل مطلب کیا یہ سوالیہ انداز میں جب بات یہاں پر پوچھی جاتی ہے تو اس کے یہاں پر جو ہے کئی معنی ہوتے ہیں. ایک تو حل کا معنی جو ہے کوشچن بھی ہوتا ہے جیسے حل فی الدار زید کیا گھر میں زید موجود ہے. تو یہ سوال کے لیے بھی حل کو استعمال کیا جاتا ہے جو لفظ ہے حل. اسی طرح حل کا لفظ جو ہے اس لیے بھی کیا جاتا ہے نگیٹیو سینس یعنی نفی کے لیے یعنی کسی چیز کے انکار کے لیے یا کسی بات کو منوانے کے لیے. جیسے یہاں پر بھلا کیا یہ کام کوئی کر سکتا ہے جیسے ہم عام طور پر یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں کیا یہ کوئی کر سکتا ہے مطلب ایسا کوئی نہیں کر سکتا اس بات کو بتانے کے لیے. اسی طرح قرآن مجید میں اور احادیث میں بہت جگہ ایسے الفاظ آئے ہیں جیسے کوئی بات کو جتانے کے لیے یعنی کوئی بات کی حجت ثابت کرنے کے لیے احسان جتانے کے لیے جیسے کیا میں نے تمہارے ساتھ ایسا ایسا سلوک نہیں کیا کیا میں نے تمہاری عزت نہیں کی کیا میں نے تم کو سب کچھ وہ نہیں دیا جو انسان کی ضرورت ہوتی ہے. تو ایسے الفاظ عربی میں بھی استعمال ہوتے ہیں اور اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں. تو یہاں پر جو استعمال کیا گیا حل اتى الى الانسان کہ کیا انسان پر ایسا زمانہ کوئی گزرا ہے مطلب یہاں پر یہ بات ثابت کی جا رہی ہے کہ ہاں سوالیہ انداز میں یہاں پر بات کی جا رہی ہے کہ ہاں ایسا ایک وقت ضرور انسان پر گزرا ہے اس بات کا وہ شاہد بھی ہے گواہ بھی ہے کہ ہاں ایسا اس پر ایک وقت گزرا ہے یا اس نے کیا اس بارے میں سوچا نہیں ہے ایک سوال کے طور پر بھی یہاں پر ہے. اور ظاہر سی بات ہے انسان اگر اپنے پاسٹ میں جائے وہ اپنی زندگی کے پچھلے حصے میں جائے یعنی اپنی پیدائش سے پہلے کے بارے میں وہ سوچے کہ جب وہ کچھ بھی نہ تھا ایک قطرہ تھا پانی کا اور اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے سے اس کو ایک انسان بنایا جس طرح ہم سورہ جو ہے مرسلات میں پچھلے سورہ میں دیکھ چکے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایسے ایک انسان کو ایک قطرے سے بنایا اور ایک اس کو مضبوط جگہ قراری مکین کہا گیا تھا اس صورت میں کہ ایک مضبوط جگہ پر اللہ سبحانہ وتعالی نے یعنی ماں کے پیٹ میں اس کو رکھا اور ایک بناوٹ دی اور ایک شکل بنا کر پھر اس کو دنیا کے اندر جو ہے
उसके लिए आना आसान किया। सूरह नबा में भी इसका जिक्र था। तो अल्लाह सुबहाना व तआला इंसान को यहाँ पर ये बताना चाह रहा है कि तुम अपनी पैदाइश पर गौर क्यों नहीं करते, कि तुम पहले कोई काबिल ज़िक्र मतलब कोई ऐसी चीज़ नहीं थे कि जिसकी कोई वैल्यू थी, जिसकी कोई कद्र थी या जिसका कोई डिस्कशन किया जाता, यानी एक सिंगल एक छोटे से पानी के कतरे, एक सिंगल ड्रॉप थे। और अब तुम सोचो कि अल्लाह सुबहाना व तआला ने तुमको कैसे बनाया उस कतरे से। तो इंसान जो सोचता है कि मैं मरने के बाद दोबारा उठाया नहीं जाऊँगा, तो उसके लिए इसमें बड़े गौर फिक्र करने की इसमें एक निशानी है कि वो इस बात पर सोचे। अल्लाह सुबहाना व तआला उसको सोचने पर यहाँ पर मजबूर कर रहा है कि वो सोचे कि वो एक कतरा था तो हमने तुमको कैसे बनाया, तो दोबारा हड्डियों से तुमको पैदा करना हमारे लिए क्या मुश्किल है। आगे चलिए आयत नंबर 2, इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाज नबतलीहि फजअलनाहु समीअन बसीरा। बिलाशुबा हमने इंसान को एक मिले जुले कतरे से पैदा किया, हम इसे आजमाते हैं, सो हमने इसे खूब सुनने वाला खूब देखने वाला बनाया। ये आयत बड़ी बेहतरीन है। यहाँ पर अल्लाह सुबहाना ताला ने कहा कि हमने इंसान को मिले जुले नुतफे से बनाया। जैसे हम जानते हैं कि मेल स्पर्म और फीमेल एग के मिलने से जो है न्यू जनरेशन यानी रिप्रोडक्शन वजूद में आता है, यानी रिप्रोडक्शन होता है, यानी इंसान की तख्लीक वहाँ से शुरू होती है। तो सिर्फ इंसान में मतलब मेल की तरफ से ये चीज़ नहीं होती है, जबकि मेल और फीमेल दोनों के जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो जब आपस में मिलते हैं तब इंसान की तख्लीक यानी उसका क्रिएशन वहाँ से शुरू होता है। क़ुरान मजीद ने ये बात 1450 साल पहले बताई। आप ख़ुद इस बात पर गौर करें, जबकि साइंस आज से 200-250 साल पहले ये बात को बताने लगी है कि एक्स क्रोमोसोम, वाई क्रोमोसोम, एक्स एक्स और एक्स वाई क्रोमोसोम जो फीमेल और मेल से आते हैं उसके ज़रिए से इंसान का वजूद होता है, उसकी पैदाइश यानी उसकी जो तख्लीक है वहाँ से शुरुआत होती है। इसके ताल्लुक से एक हदीस भी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ने जब सवाल किया इसी मामले में, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया था कि हाँ, कि इंसान के पानी यानी मर्द के पानी और औरत के पानी दोनों के मिलने से ही औलाद वजूद में आती है, यानी नेक्स्ट जनरेशन यानी रिप्रोडक्शन का जो प्रोसेस है वो शुरुआत उसकी होती है। और इसी ताल्लुक से एक हदीस में आया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही तो वजह है कि मर्द का पानी जब औरत के पानी पर हावी हो जाता है, डोमिनेंट होता है, तो वो उसकी शक्ल सूरत यानी उसकी तरह वो नज़र आता है या उस तरह से वो बनता है, या जो फीमेल है उसका जो पानी है वो उस पर अगर डोमिनेंट होता है तो उस जो है उस तरह से जो है वो वजूद में आता है, यानी बच्चा माँ पर जाता है या बाप पर जाता है, ये डिपेंड करता है कि वो किसका पानी किसके ऊपर हावी हुआ है। तो ये हदीस में यहाँ पर बहुत सारे ऐसे इशारे आए हैं जो इंसान की तख्लीक यानी रिप्रोडक्शन के ताल्लुक से, एम्ब्रियोलॉजी के ताल्लुक से बातें करती हैं, जिसको हम इससे पहले भी बहुत सारे सूरतों में डिस्कस कर चुके हैं। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर एक बेहतरीन निशानी बताई कि इंसान का जो वजूद है, उसकी जो पैदाइश है, वो मिले जुले नुतफे से की गई है मर्द और औरत के। और कहा नब चली ही, और इसी तरह हम तुम्हें जांचते हैं। तो नबतली ये जो लफ्ज़ है इसका माना होता है टेस्ट करना, जांचना, आजमाइश, इम्तिहान कहते हैं इसको। जैसे सूरह मुल्क में भी अल्लाह सुबहाना ताला ने कहा, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि हमने ज़िंदगी को और मौत को पैदा किया है ताकि हम जाँच लें, ताकि हम देख लें कि तुम में अच्छे अमल कौन करता है। तो यहाँ पर भी पैदाइश का जो ताल्लुक है, रिलेशन है, जांच यानी रिलेशन यानी इसका जो रिलेशन ताल्लुक बताया अल्लाह सुबहाना व तआला ने, वो आजमाइश के लिए बताया कि एक इंसान को जब पैदा किया इस दुनिया के अंदर, अब वो इंसान वजूद में आ गया है, दुनिया में आता है, सोचने समझने की सलाहियत रखता है, आगे जिसकी बात आ रही है, ये सारी चीज़ें उसकी एक आजमाइश है, उसके लिए एक टेस्ट है, एक इम्तिहान गाह है, एग्जामिनेशन हॉल है, ये दुनिया है, यहाँ इंसान को परमानेंट नहीं रहना है। और इस बात को समझने के लिए आगे जो आयत में अल्लाह सुबहाना व तआला ने इशारा किया, बात बताई, वो बड़ी गौर करने वाली है कि फजअलनाहु समीअन बसीरा।
सो हमने इसे खूब सुनने वाला और खूब देखने वाला बनाया। देखिए एक आयत के अंदर बहुत सारी चीज़ों का यहाँ पर जिक्र है। पहले कहा कि हमने तुम्हें मिले जुले नुतफे से बनाया, निशानी कि इंसान सोचे कि अल्लाह ताला ने कैसे मेल और फीमेल ये दोनों के जो है नुतफे से यहाँ पर बनाया है इंसान को, दोनों के मिले जुले नुतफे नुतफतुन अमशाज जिसको कहा गया है। और ये इंसान को जो बनाया है दुनिया के अंदर भेजा है, अब ये क्यों किया अल्लाह सुबहाना ताला ने, तो उसका यहाँ पर पर्पस बताया जा रहा है, नबतली ही टेस्टिंग आजमाइश, ये तुम्हारी क्या है आजमाइश है, इम्तिहान गाह है दुनिया। और क्या कहा, फजअलनाहु समीअन बसीरा, और तुम्हें सुनने वाला खूब सुनने वाला और जानने वाला बनाया। बसीरा कहते हैं देखने को भी जानने को भी, और बसीरा कहते हैं कि सोच समझ कर अच्छाई और बुराई के फ़र्क को देखना, इसे भी बसीरा कहा जाता है। तो अल्लाह सुबहान तआला ने कहा एक निशानी दी कि हमने तुमको कैसे पैदा किया, फिर क्यों पैदा किया, रीज़न पर्पस बताया, आजमाइश है, अल्लाह ताला के अहकामात से गुजरना है और बुराइयों से बचना है। फिर आगे फरमाया ऐसे ही नहीं छोड़ दिया बल्कि तुमको समझ दी, सुनने की सलाहियत और देखने की सलाहियत दी कि तुम हक और बातिल, ट्रुथ और फॉल्सहुड, अच्छाई और बुराई को पहचानो। तो अल्लाह सुबहानहु ताला ने इस तमाम चीज़ें तुम्हारे सामने रख दिए, अब इंसान का काम है कि वो सोचे, गौर करे, फिक्र करे। मतलब कोई ऐसा नहीं कह सकता कि मेरे पास तो अल्लाह का पैगाम नहीं आया, मेरे पास तो सच्चाई का, ट्रुथ का मैसेज नहीं आया, मैं अल्लाह को कैसे पहचानूं। तो अल्लाह ताला ने कहा हमने तुम्हें सुनने की और देखने की सलाहियत दी है, यानी हियरिंग और जो आप देखते हैं, आपकी जो आँखें हैं, ये जो आपको सलाहियत दी गई है इसके ज़रिए से तुम हक को पहचानो, इसलिए तुम्हें सब दिया गया है। तो इसमें अल्लाह सुबहानहु ताला की बड़ी निशानी है, और इस आयत के अंदर तीन चीज़ें अल्लाह सुबहानहु ताला ने बयान कर दी, एक पैदाइश, ज़िंदगी का मकसद, और फिर सुनने और देखने की जो है सलाहियत। एक और हमें इसमें साइंटिफिक चीज़ मिलती है, जो एम्ब्रियोलॉजिकल प्रोसेस है, बच्चा जब पैदा होता है, बच्चा जब तैयार होता है माँ के पेट में, तो उसके कान पहले तैयार होते हैं और आंखें बाद में तैयार होती है। और कुरान मजीद में जहाँ जहाँ आयत आई है, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहानअल्लाह, आप देखेंगे यहाँ पर जहाँ जहाँ कुरान में सुनने और देखने की का डिस्कशन आया है, तो हमेशा पहले सुनने की यानी समाअत की बात आई है, उसके बाद बसीरत यानी देखने की बात आई है। ये भी अल्लाह सुबहान तआला की एक निशानी है। कुरान मजीद में कहीं भी पहले देखने का और बाद में सुनने के बारे में नहीं कहा गया, जहाँ जहाँ एम्ब्रियोलॉजिकल डिस्कशन किया गया, पैदाइश के ताल्लुक से डिस्कशन किया गया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ी निशानी है इसमें, गौर फिक्र करने वालों के लिए, तदब्बुर पॉन्डरिंग करने वालों के लिए, सोचने वालों के लिए। आयत नंबर तीन, अल्लाह सुबहान ताला फरमाते हैं, इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरं व इम्मा कफूरा, बिला शुबा हमने इसे रास्ता दिखा दिया, ख्वाह वो शुक्र करने वाला बने, अब ख्वाह वो नाशुक्रा बने। सुनने की और देखने की सलाहियत दी, फिर हमने उसको छोड़ने दिया बल्कि हमने उसको गाइडेंस भी भेजा, और वो गाइडेंस क्या है, ये कुरान है। ताकि हमने उसको रास्ता भी दिखा दिया, अब वो उसके ऊपर है कि अब शुक्रगुजारी करे या नाशुक्री करे। मतलब अल्लाह ताला की बात को मानकर कोई इंसान शुक्रगुजार बने या ना मानकर नाशुकरा बने। तो यहाँ पर शुक्रगुजारी से जो मुराद है वो ये है कि इंसान हक को पहचाने, हक को कबूल करे, ट्रुथ को एक्सेप्ट करे और उसको अपनाए। और नाशुकरी ये है कि उस बनाने वाले रब का इनकार करना, उस अल्लाह का इनकार करना, उस एक सत्य ईश्वर, उस गॉड का इनकार करना, ये नाशुकरी है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि अब तुम्हारी चॉइस हमने दे दी कि अब सच्चाई वाला रास्ता है या एक झूठ वाला रास्ता है, अब तुम्हें कौन सा इख्तियार करना है, सेलेक्ट करना है। इन्ना अअतदना लिलकाफिरीन सलासिला व अगलालन व सईरा, यकीनन बिला शुबा नो डाउट हमने काफिरों के लिए जंजीरें और तोक और भड़कती हुई आग तैयार कर रखी है। तो अल्लाह सुबहान तआला ने कहा कि इनकार करने वालों का, जिन्होंने अल्लाह का इनकार किया, अल्लाह को ना माना, तो ऐसे लोगों के लिए हमने क्या किया है, सलासिला, हमने इनके लिए तोक, जंजीर और भड़कती हुई आग तैयार कर रखी है। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने उन लोगों का अब डिस्कशन शुरू किया जिन्होंने इनकार किया, जिन्होंने बात नहीं मानी, एक अल्लाह का इनकार किया, उसके ऑर्डर्स को नहीं माना, उसकी बात को नहीं मानी, उसकी किताब को नहीं माना,
और उसके ख़िलाफ़ वर्जी की, उसके अपोज़िट यानी बगावत की, तो अल्लाह सुबहाना ताला ने कहा ऐसे लोगों के लिए हमने क्या किया है, जंजीरें तैयार कर रखी हैं, और क्या कहा, तोग हैं जो उनके गलों में डाला जाएगा, जो एक किस्म का अजाब है, और उनके लिए क्या है, भड़कती हुई आग है, वो सईरा भड़कती हुई आग, यानी उनके लिए हेल यानी नर्क यानी जहन्नम में सख्त सज़ा है जिन्होंने अल्लाह ताला का इनकार किया। इन्नल अबरार यशरबून मिन कासिन कान मिजाजुहा काफूरा, बिला शुबा नेक लोगों के लिए ऐसे जाम हैं जो वो पिएंगे जिसमें काफूर मिला हुआ होगा। अबरार बिर की जमा यानी प्लूरल है, बिर कहते हैं नेकी को और अबरार कहते हैं नेको कारों को, यानी नेक काम करने वालों को, जो राइचियस पीपल है, जो अच्छे काम करते हैं, जो नेकी के काम करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताए हुए काम करते हैं और बुरी चीज़ों से अपने आप को बचाते हैं, उनको अबरार कहा गया है यहाँ पर, यानी नेकोकार नेकियाँ करने वाले लोग। तो उनके ताल्लुक़ से क्या कहा यहाँ पर, उनके लिए जाम है यानी वो शराब है जिसे वो पियेंगे और उसमें काफूर की मिलावट होंगी। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने अब उन लोगों का यहाँ पर डिस्कशन किया है जो नेक लोग हैं, जो अच्छे लोग हैं, जिन्होंने ज़िंदगी में अच्छे काम किए इस दुनिया के अंदर, तो उनके लिए जन्नत में उनके लिए एक शराब तैयार की जाएंगी, लेकिन ये शराब वैसी शराब नहीं होगी जो दुनिया की शराब होती है, ये सिर्फ नाम में एक जैसे हैं लेकिन उसके मज़े में, उसके असर में, उसके इफ़ेक्ट में ये दुनिया की शराब से बिल्कुल ही अलग है। जैसे दुनिया की शराब पीने के बाद इंसान बेसुध होता है, अपने होश व हवास खो बैठता है और उसके अंदर से बदबू आती है, तो ये चीज़ें उस शराब में नहीं रहेंगी, वो शराब ऐसी होगी जिसमें खुशबू होगी, जिसमें मज़ा होगा, इंसान जो है इंटॉक्सिकेंट नहीं होगा और उसमें ऐसा नशा नहीं आएगा कि जिसको लेने के बाद इंसान इधर उधर रास्ते पे पड़ जिस तरह से जो है गिर जाता है, पड़ जाता है और अपने होश व हवास खो बैठता है, वैसा असर उस शराब में नहीं होगा। और उसमें काफूर की मिलावट होगी, काफूर जो कि एक पौधे से निकलता है, कैम्फर हम दुनिया के अंदर उसको कहते हैं, लेकिन वो काफूर किस तरह से होगा, वो बिल्कुल अलग होगा। जैसे हमने कहा कि शराब यहाँ जैसी शराब वैसी वो शराब नहीं होगी, वैसे वो काफूर कैसे होगा, उसका मज़ा कैसा होगा, ये कोई नहीं जानता, लेकिन ये बिल्कुल बात तय है 100% कि बिल्कुल वो दुनिया की शराब से अलग शराब होगी और वो कुछ ख़ास होंगी और वो पीने में उसके लिए ख़ास मज़ा होगा उन लोगों के लिए जिन्होंने दुनिया में सेक्रीफाइस किया, तकलीफ़ें उठाई और वो नेकी के काम करते रहें, अल्लाह की बात को मानते रहें। आई नहीं यशरबू बिहा इबादुल्लाह युफज्जिरूनहा तफजीरा, वो एक चश्मा है जिससे अल्लाह के बंदे पियेंगे, वो इसे बहा कर ले जाएंगे, खूब बहा कर ले जाना, यानी अल्लाह सुबहान व तआला ने कहा कि एक चश्मा वहाँ पर ऐसा है, एक नहर है जहाँ से वो शराब बहती है, तो वहाँ से वो उसे पियेंगे, वो बहा कर ले जाएंगी, मतलब वो मुसलसिल वहाँ से आती रहेंगी और ख़ूब उसका बहाना। इसमें दो माना मुफस्सरीन ने बयान की है कि पहला कहा कि अबरार जो नेक लोग हैं उनके लिए ऐसी शराब दी जाएंगी जिसमें काफूर की आमिजश होंगी, दूसरा यहाँ पर कहा इबादुल्लाह यानी अल्लाह के वो ख़ास बंदों का जिक्र किया जा रहा है, नेकोकारों में भी अल्लाह के ख़ास बंदे, जैसे जो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी थी उसको भी कुरान ने कहा अल्लाह की ऊँटनी, हालांकि दुनिया में जितने भी ऊँट कैमल्स हैं सब अल्लाह ने ही बनाए हैं, लेकिन उसको ख़ास डिस्कशन किया गया क्योंकि वो ख़ास निशानी के तौर पर भेजी गई थी। तो यहाँ पर इबादुल्लाह ही जो कहा जा रहा है यानी अल्लाह के जो ख़ास बंदे हैं उनको वो जो है चश्मों में से ख़ास किस्म का चश्मा उनको दिया जाएगा जिसमें से उन्हें वो शराब पिलाई जाएंगी। वल्लाहु आलम बिस्सवाब, अल्लाह बेहतर जानता है। तो आगे चलिए, यूफून बिन नज़री व यखाफून यौमन कान शर्रुहु मुस्ततीरा, जो अपनी नज़र पूरी करते हैं और इस दिन से डरते हैं जिसकी मुसीबत बहुत ज़्यादा फैली होगी। अब यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहा है ऊपर जो नेक कारों का जो डिस्कशन है जहन्नमियों के बाद अच्छे लोगों के बारे में जो बात बताई कि उनको जन्नत में दाखिल किया जाएगा, उनको शराब दी जाएंगी और वहाँ पर वो एक अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे, तो यहाँ पर उन लोगों की सिफत बताई जा रही है कि दुनिया के अंदर उनके अंदर क्या खसूसियात थी, क्या उनके अंदर वो अच्छाइयाँ थी जिसका बदला उनको ये दिया गया। कहा कि जो अपनी नज़रों को पूरी करते थे, नज़र किसे कहते हैं, नज़र एक इंसान ने नज़र मानी है, एक किस्म का ये प्रॉमिस और एक वादा होता है
कि मैं जो है इतनी नमाज़ें अदा करूँगा, या मैं हज करूँगा, या मैं उमरा करूँगा, या फला जाकर जगह जाकर जो है मदीना में मैं इबादत करूँगा, इतने दिन मैं वहाँ पर रुकूँगा, या मैं इतने लोगों को खाना खिलाऊँगा, इतने गरीबों की मैं मदद करूँगा, इस तरह की लोग जो नज़र मानते हैं, इसको नज़र कहते हैं। इस पर हमारा एक लेक्चर है जो है नज़र का बयान या नज़र की हकीकत, तो उसमें सारी चीज़ें इंशाल्लाह ताला जो है हमने डिटेल में ली है, आप उस लेक्चर को देख सकते हैं कि नज़र जो इंसान मानता है, नज़र की हकीकत, उसके अंदर जो है सारी बातें आप जो है जान सकते हैं कि नज़र क्या होती है, उसके क्या कंडीशंस हैं और किन जो है कंडीशंस में नज़र को माना जाता है, उसको पूरा करना कैसा है, वो डिटेल वहाँ पर आप जो है देख सकते हैं। तो कहा कि वो अपनी नज़रों को पूरा करते हैं, जो उनके प्रॉमिसेस है वो उसको पूरा करते हैं, ये उनकी ख़ास बात थी जिस वजह से उनको ये अज्र दिया गया। दूसरा, और वो इस दिन से डरते हैं जिसकी मुसीबत बहुत ज़्यादा फैली हुई है, यानी अगेन यहाँ पर क़यामत का जिक्र आ रहा है, यानी जो प्रलय है यानी डे ऑफ जजमेंट, उसका यहाँ पर डिस्कशन आ रहा है कि अल्लाह सुबहाना ताला फरमा रहा है कि ये लोग जो जन्नत में दाखिल हुए हैं उनकी एक ख़ास बात और ये थी कि जब ये दुनिया में थे तो दुनिया में ये बहुत ज़्यादा डरते थे, ये दुनिया में बहुत ज़्यादा डरते थे अल्लाह ताला से, क़यामत के दिन के आने से, जहन्नम से, इनके अंदर एक डर था, और इसी वजह से अल्लाह सुबहाना ताला जो है उनकी उस डर, अल्लाह का जो उनके नज़दीक डर था, तक्वा था, रेस्पेक्ट था, उसकी वजह से आज उनको ये जन्नत में दाखिला मिल रहा है, इस जन्नत में उनको दाखिल किया गया। وَيُطِعْمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا, और क्या ख़ास बात थी उनमें जिस वजह से आज वो जन्नत में दाखिल हुए, आज ये इतना बड़ा इनाम उनको क्यों दिया जा रहा है, दुनिया के उनके किए गए कार्य, उनके अमल, उनके नेक अमल, उसका बदला उनको यहाँ दिया जा रहा है। वो नेक काम और क्या क्या थे, वो खाना खिलाते हैं इसकी मोहब्बत पर मिस्कीन, यतीम और कैदियों को। वो उनमें क्या ख़ास बात थी, वो अल्लाह को खुश करने के लिए, अल्लाह की मोहब्बत के लिए मिस्कीन, यतीम और कैदी जो होते हैं, जिनको असीर भी कहते हैं, इनको खाना खिलाते हैं। अब देखिए मिस्कीन कौन होता है, मिस्कीन वो शख्स होता है जिसके पास इतनी अर्निंग, इतनी कमाई ना हो कि वो ठीक से खा सके या अपना घर चला सके, उसे मिस्कीन कहते हैं, या जिसके पास एक वक्त का खाना भी नहीं हो, मयसर ना हो, उसे कहते हैं मिस्कीन, ज़रूरतमंद। तो ऐसे जो लोगों को खाना खिलाते हैं, इसमें और भी तफसील आती है हदीस में, मतलब ये ऐसे लोग भी हैं जो ख़ुद ना खाकर ऐसे लोगों को खिलाते हैं, या अपने जो ग़िज़ा या अपनी जो नीड है उसमें से थोड़ा निकाल कर वो उनको देते हैं, इसका माना ये भी लिया गया है। तो खैर, मतलब बहरहाल यहाँ पर जो बात की जा रही है वो ये है कि उनकी मदद करना। तो जो मिस्कीन है, जिसको खाने पीने की ज़रूरत है, जिसको ज़रूरत है कि उसको खाना नहीं मिलता एक वक्त का, ऐसे इंसानों को खिलाना, ऐसे लोगों को खिलाना अल्लाह को बड़ा पसंद है, और मिस्कीनों की मदद करना, उनको खाना खिलाना अल्लाह को इतना पसंद है कि उसका बदला जन्नत है। उनकी तारीफ़ यहाँ पर की जा रही है कि वो मिस्कीनों को खाना खिलाते हैं। दूसरा, यतीमों को खाना खिलाते हैं, यतीम जिसके वालिदैन ना हो या जिसके वालिद ना हो, से यतीम कहते हैं। तो जाहिर सी बात है कि यतीम लड़का या लड़की जो होते हैं उनके ऊपर से उनका साया हट गया, वो बाप जो मेहनत और मशक्क़त करके, मजदूरी कर भाग दौड़ करके उनके लिए खाने पीने का इंतज़ाम करता था, वो अब नहीं रहा। तो जाहिर सी बात है ऐसे जो बच्चे होते हैं वो ज़्यादा हकदार होते हैं कि उनकी ज़रूरत पूरी की जाए, उनकी नीड पूरी की जाए, उनको खिलाया जाए, उनका राशन भरा जाए। तो ये ऐसे लोगों की मदद करने वाले लोग भी जन्नत में दाखिल होंगे, अल्लाह ताला यहाँ पर जो इनकी निशानियाँ बयान कर रहा है। और कैदियों की, जो प्रिजनर्स होते हैं, जाहिर सी बात है जो प्रिजनर्स होते हैं वो खुद अर्न नहीं करते, कमा नहीं सकते, और उनको खिलाना पिलाना भी सवाब है। आपको एक बात बड़ी हैरत अंगेज़ मालूम होंगी, मैं आपको बताता हूँ, लोग इस्लाम की बुराइयाँ तो बहुत फैलाते हैं गलत बातें करके, उसकी अच्छाइयों को भूल जाते हैं कि इस्लाम कैदियों के साथ भी, जो प्रिजनर्स होते हैं उनके साथ भी कैसा मामला करता है। पहली जंग जंगे बदर हुई, इस्लाम की पहली जंग, आप सभी जानते हैं जंगे बदर। उस जंग में मुसलमान जीते और मुसलमानों ने काफिरों को, यानी जो अल्लाह के इनकारी थे, उनको कैद किया। जब उनको कैद किया गया तो उनके साथ क्या किया जाए,
क्या माल लेकर उनको छोड़ दिया जाए या उनको मार दिया जाए, क्या किया जाए? तो सहाबा ने आपस में मशवरा किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ओपिनियन लिया कि इन लोगों का क्या किया जाए। तब वहाँ पर जो है कुछ लोगों ने अलग अलग राय दी, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह उनके ओपिनियन, उनकी राय पर ये बात, सजेशन पर ये तय किया गया कि जो जो मुशरिकीन मुसलमानों में पढ़े लिखे लोग उस वक्त नहीं थे मदीना में, क्योंकि ये अभी अभी माइग्रेट होकर आए थे मक्का से मदीना, रिसोर्सेस कम थे, तो वो लेकिन जो कैदी थे, जो काफिर थे, जो मुसलमानों के अपोनेंट थे, जिनको कैदी बनाया गया, वो पढ़ना लिखना जानते थे। तो ये तय किया गया कि एक कैदी 10 मुसलमान बच्चों को पढ़ना लिखना सिखा दे तो उसको आज़ाद कर दिया जाएगा उसके बदले में। देखिए कितनी बेहतरीन इस्लाम ने तालीम दी, एजुकेशन का इम्पोर्टेंस कितना है। आप देखिए कि कैदी जो अपोनेंट पार्टी का पकड़ा गया है, अगर वो 10 मुस्लिम बच्चों को पढ़ना लिखना सिखा दे तो उसको छोड़ दिया जाएगा। दूसरा ये कि वो जो प्रिजनर्स थे, वो जब तक मुसलमानों के साथ रहे, मुसलमान उनके खाने पीने का नज़म किया करते थे, उन्हें किसी किस्म की कमी नहीं की, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा था कैदियों के साथ नरमी का मामला करो। देखिए ये वो है इस्लाम, ये वो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए जिनका अमल, जिनका बिहेवियर कैदियों के साथ भी ऐसा है कि वो कह रहे हैं कि इनके साथ नरमी की जाए, इनको वक्त पर खाना दिया जाए, हालांकि वो प्रिजनर्स हैं। हम देखते हैं दुनिया के अंदर क्या हाल किया जाता है प्रिजनर्स का, दुनिया की अजीब अजीब किस्म की जेलें आप देखिए, गुआंटानामा जो है जेल आप जानते हैं, अमेरिका की जो जेल है, इस तरह चीन के बहुत बड़े मशहूर जो है जेल है, आप देखते हैं चेचनिया में और दीगर मकामात पर क्या प्रिजनर्स का हाल किया जाता है। लेकिन इस्लाम में देखिए प्रिजनर्स मुसलमान बच्चों को तालीम दे रहे हैं, एजुकेट कर रहे हैं, और उन कैदियों को, उन प्रिजनर्स को मुसलमान खाना खिला रहे हैं, और उनके साथ नरमी का मामला कर रहे हैं, अच्छे से उनको रख रहे हैं, और बाद में उनको फिर कंडीशन कम्प्लीट होने के बाद छोड़ भी दिया जा रहा है। तो ये है इस्लाम और ये है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, जिन्हें आप लोगों को जानने की ज़रूरत है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो कहा कि वो यतीमों, मिस्कीनों को, यतीमों को और कैदियों को खिलाते हैं, इस वजह से अल्लाह ताला ने उनको ये बदला दिया है, इन्नमा नुतिअमुकुम लिवजहिल्लाहि ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकूरा, और कहते हैं कि हम तो सिर्फ अल्लाह के चेहरे की खातिर तुम्हें खिलाते हैं, ना तुमसे कोई बदला चाहते और ना शुक्रिया। उनकी एक सिफत क्या है कि वो यतीमों को, मिस्कीनों को और कैदियों को इसलिए खिलाते हैं कि अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह खुश होता है इससे, इसलिए वो नहीं खिलाते कि वाहवाही हो, सेल्फी लेने के लिए, लोगों को बताने के लिए, फ़ोटोज़ खींचने के लिए, या मैं कितना दरिया दिल हूँ बताने के लिए, मैं कितना ख़र्च करता हूँ, लोग मेरा नाम ले, मुझे वाहवाही करे, मुझे आगे महफिल में बुलाए, बड़ा नाम ले, अप्रिशिएट करे। कहा कि वो लोग इसलिए नहीं करते हैं सारी चीज़ें, वो सिर्फ अल्लाह के कहने पर, अल्लाह की खुशी के लिए लोगों की मदद करते हैं। इन्ना नखाफु मिर रब्बिना यौमन अबूसन क़म्तरीरा, यकीनन हम अपने रब से इस दिन से डरते हैं जो बहुत से मुंह बनाने वाला, सख्त तेवरी चढ़ाने वाला दिन होगा। और वो जो मोमिन है वो अपने दिल में क़यामत का डर रखते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने किस अंदाज में कहा, अल्लाह ताला ने कहा कि वो इस दिन से डरते हैं, यानी जिस दिन क़यामत आने वाली है, और वो क्या कहते हैं, यकीनन हम अपने रब से डरते हैं, अल्लाह के डर से, अल्लाह ताला को खुश करने के लिए हम ये सारे अच्छे काम करते हैं। और किस दिन से डरते हैं, जो मुंह बनाने वाला दिन होगा, और उसके एक्सप्रेशन उस दिन के अलग होंगे। आप बोलेंगे दिन भी क्या मुंह बनाता है, क्या दिन भी एक्सप्रेशन रखता है, दिन डे नाइट्स? तो हाँ, जिस तरह से हम कहते हैं ना मेरा दिन आज रोज़े का है, तो दिन रोज़ा थोड़ी रखता है, लेकिन यहाँ पर इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, सेंटेंस इस तरह से तैयार किए जाते हैं। बोलते हैं ना रात बड़ी मायूस है, तो रात बड़ी मायूस है मतलब रात थोड़ी मायूस होती है, ये बोलने का एक अंदाज होता है, ठीक है। तो उस दिन मुंह चढ़ाने वाला, यानी मुंह के जो उसके एक्सप्रेशन जो है अजीब किस्म के होंगे, तेवरी चढ़ाने वाले होंगे, इसलिए कहा गया है कि उस दिन काफिर जब देखेंगे क़यामत का हाल तो उनके चेहरे बिगड़ जाएंगे, सियाह हो जाएंगे। कुरान मजीद ने जो है इसका जिक्र भी किया, बहुत सारे कुरान के आयतों के अंदर है कि उस दिन बहुत सारे चेहरे सियाह होंगे, सूरह क़ियामा आयत नंबर 23 में अल्लाह सुबहानहू तआला ने बात को बयान की कि उस दिन कहीं चेहरे बिगड़े हुए होंगे, मतलब वो मायूस होंगे, क्योंकि उनका दिल इत्मीनान में नहीं होगा, तो चेहरे मायूस होंगे कि अब क्या मामला होने वाला है, हिसाब व किताब का दिन है, गुनाह करके आए हैं तो अल्लाह सज़ा देने वाला है, तो चेहरे बिगड़े हुए होंगे। तो इसलिए कहा कि उस दिन चेहरे
दिन जो है मुंह बनाने वाला होगा। फवकाहुमुल्लाहु शर्र ज़ालिकल यौम वलक्काहुम नज़रतन वसुरूरा, बस अल्लाह ने इन्हें इस दिन की मुसीबत से बचा लिया और इन्हें अनहों की ताजगी और खुशी अता फरमाई। बस जो नेक लोग होंगे, ईमान वाले होंगे, अच्छे काम करने वाले लोग होंगे, उस दिन उनके दिल बड़े सुकून में रहेंगे, तो चेहरे भी उनके ताज़ा रहेंगे। व जज़ाहुम बिमा सबरू जन्नतन व हरीरा, और इन्हें इनके सब्र करने के अवज जन्नत में रेशम का बदला अता किया जाएगा। जिस तरह हम जानते हैं मर्दों के लिए दुनिया के अंदर रेशम का कपड़ा पहनना जायज़ नहीं है, लेकिन जन्नत में उनको रेशम के कपड़े दिए जाएंगे। तो कहा कि बस ये अल्लाह की तरफ से इनाम है, जो दुनिया में उन्होंने सब्र किया, मुश्किलात को झेला, ईमान पर डटे रहे, अब उसका बदला ये है कि जन्नत में उनके लिए वेलकम है, रेशम के कपड़े उनको दिए जाएंगे। मुत्तकीन फीहा अलल अराइक ला यरून फीहा शमसं वला ज़महरीरा, वो इसमें तख्तों पर तकिए लगाए बैठेंगे, न इसमें सख्त धूप देखेंगे और न सख्त सर्दी। तो अल्लाह ताला ने इंसान की फितरत के मुताबिक जन्नत को बनाया है। ज़्यादा गर्मी हुई तो इंसान परेशान हो जाता है, खूब सर्दी होने लगे तो भी इंसान परेशान हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने कहा वो आराम से तख्तों पर अपने टेक लगा कर बैठेंगे, आराम से मतलब वो ज़िंदगी जियेंगे, वहाँ ना सख्त गर्मी होगी और ना सख्त सर्दी, ऐसा मौसम होगा कि इंसान उसमें रिलैक्स फील करेगा, वो मुतमईन हो जाएगा, सेटिस्फाई हो जाएगा। वधानियतन अलैहिम ज़िलालुहा वज़ुल्लिलत क़ुतूफुहा तज़लीला, और इसके साए पर झुके हुए होंगे और इसके खोशे ताबे कर दिए जाएंगे, खूब ताबे किए जाना उनका। मतलब जन्नत में इंसान जो फल चाहेगा उसके खोशे, उसकी ब्रांच उसके सामने लाकर दे दी जाएंगी, जो फ्रूट जो फल वो चाहता है, वो लेटे लेटे चाहता है कि उसको मिल जाए तो मिल जाएंगी, बैठे बैठे चाहता है तो वो चीज़ उसको मिल जाएंगी, खड़े खड़े वो चाहता है तो वो चीज़ उसको अता की जाएंगी। मतलब वहाँ पर इंसान जो चाहेगा बस उसके सामने हाजिर होगा, प्रेजेंट होगा। मतलब फल खाने के लिए उसे दरख्त पर चढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, ख़रीदना तो दूर की बात है, बस वो चाहेगा दिल में और उसकी ब्रांच उसकी शाख उसके करीब कर दी जाएंगी, वो फल तोड़ कर खा लेगा। ये इतनी सारी नियामतें जन्नत में हैं। व युताफ़ु अलैहिम बिआनियतिम मिन फ़िज़्ज़तिन व अक्वाबिन व कानत क़वारीरा, और इन पर चांदी के बर्तन आंजूरे फिराए जाएंगे जो शीशे के होंगे। मतलब ऐसे पॉट्स और ऐसे बर्तन वहाँ पर मौजूद होंगे जिसमें वो खाएंगे पिएंगे, जो दिखने में चांदी की तरह होंगे लेकिन शफाफ यानी ट्रांसपेरेंट। मतलब कोई ऐसी चीज़ तो दुनिया में भी नहीं बनी कि दिखने में चांदी जैसी हो और ट्रांसपेरेंट भी हो। तो कहाँ वहाँ ऐसे आला किस्म के जो है बर्तन दिए जाएंगे। क़वारीरा मिन फ़िज़्ज़तिन क़द्दरूहा तक़दीरा, ऐसा शीशा जो चांदी से बना होगा उन्होंने इसका अंदाज़ा रखा है, खूब अंदाज़ा रखना। वह युस्क़ौना फ़ीहा कअसन काना मिज़ाजुहा ज़ंजबीला, और इसमें इन्हें ऐसा जाम पिलाया जाएगा जिसमें सौंठ की मिलावट होंगी। सौंठ मतलब अदरक, अब वो कैसी अदरक होंगी, उसका टेस्ट कैसा होगा, वो अल्लाहु आलम, वो अल्लाह बेहतर जानता है। जैसे ऊपर वाली एक शराब का जिक्र किया गया था काफूर का, तो अरब लोग कैम्फर यानी काफूर भी शराब में इस्तेमाल करते थे, और जो अदरक सौंठ होती है उसको भी इस्तेमाल करते थे, जिसको वो ठंडी शराब और गर्म शराब यानी तासीर के अतबार से कहते थे, इफ़ेक्ट्स के अकॉर्डिंगली। तो जन्नत में भी वैसे किस्म की शराब होंगी, तासीर के अतबार से, इफ़ेक्ट्स के अकॉर्डिंगली, ठंडी और गर्म, हॉट जिसको हम कहते हैं, दोनों किस्म की वहाँ पर इंसान के लिए मौजूद होंगी, अवेलेबल होंगी, वो उसका मज़ा उठाएगा। ऐनम फ़ीहा तुसम्मा सलसबीला, वो इसमें एक चश्मा है जिसका नाम सलसबील है। तो सलसबील एक चश्मा है जिसको जारी किया गया है, ठीक है, उसका नाम सलसबील है। वो यतूफ़ून अलैहिम विल्दान मुखल्लदून इज़ा रअयतहुम हसिबतहुम लुलुअम मंसूरा, और इनके इर्द गिर्द लड़के घूम रहे होंगे जो हमेशा लड़के ही रहेंगे, जब तू इन्हें देखेगा तो इन्हें बिखरे हुए मोती गुमान करेगा। अब जो जन्नत में लोग रहेंगे उनकी सर्विस के लिए वहाँ पर, उनकी खिदमत के लिए छोटे छोटे बच्चे वहाँ पर घूमते रहेंगे जो हमेशा उसी उम्र में रहेंगे। अब ये बच्चे कौन होंगे, इसके ताल्लुक से बहुत सारी रिवायतें और जो है मुफस्सिरीन ने तफसीर बयान की हैं। कहा कि ये तो ऐसी एक ये अलग मखलूक होंगी इंसानों से हटकर,
जो इंसान की खिदमत के लिए, उनकी सर्विसेज के लिए वहाँ पर मौजूद होंगी, और वो खेलते होंगे बच्चे, जिससे इंसान को देखकर बड़ा जो है आनंद महसूस होगा, अच्छा उसको महसूस होगा, वो खुशगवार महसूस करेगा, और वो ऐसे दौड़ेंगे और आएंगे जाएंगे जैसे मोतियों की तरह चमक रहे होंगे। कुछ मुफस्सरीन ने लिखा है कि नहीं, ये इनकी ही औलादें होंगी। दुनिया के अंदर जो बच्चे शऊर पाने से पहले, यानी अपने बचपन में ही फौत हो गए, जो कि माँ बाप के लिए एक आजमाइश, एक टेस्ट है, तो बचपन में ही, मतलब जो छोटे थे तभी उनका इंतकाल हो गया, वो इस दुनिया से जो है चले गए, तो वहाँ पर जो है उनके लिए, वहाँ पर क्या उनको, वो बच्चे भी वहाँ पर हो सकते हैं। और इसी तरह जो है ये, इससे मुराद जो है वो भी हो सकते हैं जो अल्लाह सुबहान तआला ने एक मखलूक तैयार कर रखी है, एक ऐसी जो है क्रिएचर जिसको हम कहेंगे, जो उनके लिए वहाँ पर सर्विस देंगी, वो उनके साथ रहेंगी, उनके साथ खेलेंगी, और वो आते जाते रहेंगे जैसे बिल्कुल मोतियों की तरह हो। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ إِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَنْثُورًا وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا اور جب تم وہاں دیکھو گے تو نعمت ہی نعمت بہت بڑی بادشاہت دیکھو گے۔ مطلب وہ وہاں پر جب تم جنت میں نظر دوڑاؤ گے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہا ہے कि वहाँ पर इतनी नियामतें होंगी कि इंसान देखकर हक्का बक्का रह जाएगा। दूध की नहर नदी बह रही है, शहद की नदी बह रही है, शराब की नहर नदी बह रही है, जो कि इम्पॉसिबल है, दुनिया में इंसान कहीं नहीं देख सकता ये चीज़ें, वो वहाँ पर नियामतें होंगी। और वहाँ पर हर किस्म के फल, हर किस्म की नियामत, हर किस्म की ब्लेसिंग्स वहाँ पर होंगी, और अलग अलग महलात होंगे, ऐसे ऐसे महल होंगे, जैसे एक महल तो ऐसा होगा कि एक मोती के अंदर पूरा महल तैयार किया गया होगा, सिर्फ एक मोती के अंदर, तो आप अंदाज़ा लगाइए वो मोती कितना बड़ा होगा। इसी तरह 70-70 साल के डिस्टेंस पर, मतलब एक घोड़सवार ट्रैवल करता रहेगा 70 इयर्स 80 इयर्स, और एक जगह आता है 100 इयर्स तक, तो भी एक पेड़ ऐसा, एक दरख्त ऐसा है कि उसका शेड, उसका साया उससे बड़ा रहेगा, कि वो घोड़सवार उस पर दौड़ लगाता रहेगा लेकिन उसका साया ख़त्म नहीं होगा, ऐसा वहाँ पर पेड़ होगा। इसी तरह जो लोग ईमान लाए थे, मुसलमान थे, लेकिन गुनाह किए, शिर्क नहीं किया था अल्लाह के साथ, लेकिन गुनाह किए थे, उनको जहन्नम में डाला गया था, उनको जब जन्नत में लाया जाएगा सज़ा पाने के बाद, तो सबसे आखिरी जो जहन्नम में से निकलेगा इंसान, जो सबसे बुरा था, बहुत गुनाह किए थे, उसको निकाल कर जब लाया जाएगा, तो वो अल्लाह ताला उसको कहेगा आज तेरे लिए जन्नत है, तो वो सोच रहा होगा कि जन्नत में मेरे लिए जगह रहेगी या नहीं रहेगी, मैं तो सबसे आखिर में जा रहा हूँ जन्नत के अंदर। तो अल्लाह ताला कहेगा आज हम तुझे इतनी बड़ी जन्नत देते हैं, सिर्फ उस आदमी के हिस्से में इतनी बड़ी जन्नत कि जिसके अंदर 10 दुनिया समा जाए, मतलब 10 दुनिया से 10 गुना ज़्यादा ज़मीन वाली जन्नत उसको दी जाएंगी। तो जो नेक लोग हैं, मुत्तकी परहेजगार लोग हैं, उनकी जन्नतें कितनी बड़ी होंगी अंदाज़ा लगाइए। ये है अल्लाह ताला की नियामतें और बादशाही जो वहाँ पर देखने को मिलेंगी। फिर आगे अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया आलियहुम सियाबु सुंदुसिं खुज़रुम व इस्तबरक व हुल्लु असाविर मिन फिज़्ज़तिन व सक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा। इनके ऊपर बारीक रेशम के सब्ज कपड़े और गाढ़ा रेशम होगा, और इन्हें चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे, और इनका रब इन्हें नहायत पाक शराब पिलाएगा। जो पहले बात गुजर चुकी है, इन हाज़ा कान लकुम जज़ाउन व कान सईयुकुम मशकूरा। बिलाशुबा ये तुम्हारे लिए हमेशा का बदला है, तुम्हारी कोशिश हमेशा कद्र की जाएंगी। मतलब अल्लाह ताला ने कहा ये वो बदला है, दुनिया में तुमने जो मेहनत और मशक्क़त और क़ुरबानियाँ दी हैं उसका बदला ये है, और ये हमेशा वाला बदला है। मतलब जन्नत में इंसान फॉर एवर हमेशा रहेगा, और इंसान दुनिया की छोटी सी ख्वाहिशात के लिए इतनी बड़ी जन्नत का इनकार कर देता है, यानी गुनाह और मासियत से और अल्लाह के इनकार से वो जन्नत को खो बैठता है, जबकि नेकोकारों के लिए अल्लाह ने कहा कि हमेशा के हमेशा लिए तुमको यहाँ पर रहना है। इन नहनु नज़्ज़लना अलैकल क़ुरआन तंज़ीला।
यकीन हम ने ही तुझ पर यह क़ुरान उतारा है थोड़ा थोड़ा करके। असल में जो काफिर थे, जो मुशरिकीन मक्का थे, वो कहते थे कि क़ुरान 23 ईयर्स में धीरे धीरे क्यों उतरा है, एक साथ पूरा क़ुरान क्यों नहीं आ गया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह क़ुरान पूरा क्यों नहीं उतर गया, धीरे धीरे क्यों आता है। तो उसके जवाब में अल्लाह सुबहाना ताला ने कहा कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप गमगीन ना हो, इनकी बातों को आप इग्नोर कीजिए, इनकी बात का बुरा ना माने, ये अल्लाह की हिकमत है और वो अपनी हिकमत अपने विजडम से इस जो है आयत को थोड़े थोड़े कर कर जो है नाजिल करता है। तो वाज़े कर दिया अल्लाह सुबहाना ताला ने, ये अल्लाह ताला की हिकमत से है और आप सीधे जो है उनको ये बात कह दें, फसबिर लिहुक्मि रब्बिका वला तुति' मिन्हुम आसिमन औ कफूरा, बस अपने रब के फैसले तक सब्र कर और इनमें से किसी गुनाहगार या नाशुकरे की बात ना मानना। तो अल्लाह ताला ने कहा आप आपका काम करते रहिए, लोगों को पैगाम पहुंचाते रहिए, इस पर जो मुश्किलात आएंगी आप उस पर सब्र करते रहिए, और जो नाशुकरे है, जो तरह तरह के सवालात आपके ऊपर उठाते हैं और आपको परेशान करने के लिए सवालात करते हैं और आपको तकलीफ़ पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो इनकी बात ना मानना कि ऐसा क्यों नहीं होता, वैसा क्यों नहीं होता। तो कहा कि इनकी बातें ना मानना, और वज़्कुर इस्मा रब्बिका बुकरतम व असीला, और अपने रब के नाम की सुबह और पिछले पहर याद करना। सुबह से मुराद यहाँ पर फजर है, और पिछले पहर यानी सुबह से पहले वाला पहर यानी तहज्जुद यानी रात की नमाज है। कहा कि बस नमाज से और सब्र से काम लेना, यानी अल्लाह की इबादत करना सुबह में भी और तहज्जुद के वक्त में भी। मतलब लोगों की जो बातें हैं, लोग जो क्वेश्चन करते थे, सवाल करते थे कि कुरान पूरा क्यों नहीं नाजिल हो गया एक साथ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा कुरान एक साथ क्यों नहीं ला लिया, धीरे धीरे क्यों उतर रहा है, ये कुछ कुछ वर्सेस आयतें क्यों आती है। तो कहा कि आप इनकी बातों का बुरा ना माने ना, आप इनका जो है टेंशन ले, बल्कि आप अल्लाह की इबादत करते रहे और अपना काम करते रहे। وَمِنَ اللَّيْلِ فَسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا, और रात के कुछ हिस्से में भी फिर इसके लिए सजदा कर और लंबी रात तक इसकी तस्बीह बयान कर। यही इबादत और तहज्जुद और नमाज का जिक्र यहाँ पर आया है। إِنَّ هَؤُلَاءِ يُحِبُّونَ الْعَاجِلَةَ وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ يَوْمًا ثَقِيلًا, यकीनन ये लोग जल्द मिलने वाली चीज़ से मोहब्बत करते हैं और एक भारी दिन को अपने पीछे छोड़ रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर एक अहम बात यहाँ पर बयान की, जो लोग नसीहत को कबूल नहीं करते हैं दुनियावी ख्वाहिशात के लिए, अपनी नफ्स की ख्वाहिशात के लिए ये नहीं मान रहे हैं, माल की मोहब्बत के लिए, तो इन्होंने जल्द मिलने वाली दुनिया जो अभी बस मिल रही है उनको, उसके लिए उन्होंने आखिरत को यानी जन्नत को पीछे छोड़ दिया है। तो इन्होंने बड़ा नुकसान किया है अपना। नहनु खलकनाहुम व शददना असरहुम व इदा शिना बदलनाहुम बदलना अम्सालहुम तब्दीला, हमने ही इन्हें पैदा किया है और हम ही इनके आज़ा मजबूत बांधा है, इनके आज़ा को मजबूत बांधा है, और हम जब चाहेंगे बदल कर इन जैसे और लोग ले आएंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि हमने ही इनको पैदा किया, ऊपर जिसका डिस्कशन पहले हो चुका है, और हमने इनको इनके आज़ा यानी इनके जो जोड़ है, हड्डियां हैं, इसको मजबूत बांधा। इंसान इस पर गौर क्यों नहीं करता, मतलब सोचता क्यों नहीं है। अल्लाह सुबहान ताला ने इंसान को यहाँ पर दावत दी, एक इन्विटेशन दिया कि वो सोचे कि किस तरह से इंसान को बनाया अल्लाह ताला ने, कि वो अपने इन मजबूत हाथों से, इन जोड़ों से वो कितनी ताकत अपने अंदर रखता है, चीज़ों को खींचता है, अपने जिस्म को वो संभालता है, और भी दीगर इसके फ़ायदे हैं। तो कहा कि हमने इसके जोड़ों को मजबूत बांधा और हम इस जैसे और लोग लेकर आने पर कादिर हैं, यानी अगर ये नाफरमानी करे या इस दुनिया से ये चले जाए तो इनके बाद भी और नस्ल आएंगी। अल्लाह कादिर है लोगों को लाने पर, अल्लाह बदलते रहता है लोगों को। इन हाज़िही तज़किरा फ़मन शाअ इत्तख़ज़ इला रब्बिही सबीला, ये एक नसीहत है तो जो चाहे इसे अपने रब की तरफ से राह रास्त इख्तियार कर ले, यानी ये तो अल्लाह ताला की तरफ से गाइडेंस है, ये कुरान है, बस अब जिसे लगता है कि सही बात है तो उसे चाहिए कि वो इस गाइडेंस को कबूल करे, एक्सेप्ट करे। वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह इन्नल्लाह कान अलीमन हकीमा, और तुम नहीं चाहते मगर ये कि अल्लाह चाहता है, यकीन अल्लाह हमेशा से सब कुछ जानने वाला और कमाल हिकमत वाला है। يُدْخِلُ مَن يَشَاءُ فِي رَحْمَتِي وَالظَّالِمِينَ أَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا,
वो अपनी रहमत में दाखिल करता है जिसे चाहता है और जालिम लोग से इससे और जालिम लोग इसने इनके लिए दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। तो वो जिसे चाहता है हिदायत देता है, अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है, और जालिम लोगों के ताल्लुक से कहा इनके लिए दर्दनाक अजाब जहन्नम का अजाब तैयार कर रखा है। अल्लाह सुबहान तआला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान तआला इनमें जो खसूसियात मोमिनीन की जन्नत में दाखिल होने वालों की अल्लाह सुबहान तआला ने बयान की, अल्लाह हमारे ज़िंदगियों में दाखिल करें। जब तक अल्लाह सुबहान तआला ज़िंदा रखे, हमें इस्लाम पर ज़िंदा रखे, खातिमा ईमान पर हो। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अल मुरसलीन, वलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।